मैं आपसे बात करने वाला हूं कि अगर आपके पास पोको X7 Pro 5G स्मार्टफोन है और उसमें इनकमिंग कॉल आने पर स्क्रीन पर दिखाई नहीं देता है तो इस प्रॉब्लम को ठीक कैसे करें। तो सबसे पहले सेटिंग ऐप ओपन करिए, फिर स्क्रॉल करके नीचे आइए, ऐप्स करके एक ऑप्शन मिलेगा तो इस पर क्लिक करिए। ऊपर में ऐप मैनेजमेंट में भी आपके फ़ोन में मैनेज ऐप लिस्ट करके ये आ सकता है तो इस पर क्लिक करिए, फिर स्क्रॉल करके नीचे आइए और फ़ोन या फिर से कह सकते हैं कि डायलर एप्लीकेशन को ढूंढकर उस पर क्लिक करिए। कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा और दोस्तों यहाँ पे स्टोरेज यूसेज का ऑप्शन मिलेगा तो इस पर क्लिक करिए, फिर बैक करिए, फिर परमिशंस वाले ऑप्शन पे क्लिक करिए और दोस्तों यहाँ पे जितने भी सारे परमिशंस मांगे जा रही हैं एक एक करके सभी परमिशंस को अलाउ कर दीजिएगा। ऑलमोस्ट सभी परमिशंस को अलाउ करने के बाद बैक आइए। बैक आने के बाद दोस्तों यहाँ पे मैनेज नोटिफिकेशंस पर क्लिक करिए। क्लिक करने के बाद यहाँ पे अलाउ नोटिफिकेशंस को जो है वो ऑन करिए और बबल बैनर इन सभी के चेक बॉक्स को टिक करिए। फिर स्क्रॉल करके नीचे आइए, इनकमिंग कॉल्स का ऑप्शन मिलेगा तो इस पर क्लिक करिए, फिर अलाउ नोटिफिकेशंस को ऑन करिए और लॉक स्क्रीन वाले चेक बॉक्स को टिक करिए। ये सारे सेटिंग्स अप्लाई करने के बाद फोन के पावर बटन को टैप करके होल्ड करिए, रीस्टार्ट और पावर ऑफ का ऑप्शन आएगा तो फोन को स्विच ऑफ करके ऑन करिए। जब फोन ऑन हो जाएगा उसके बाद जब भी इनकमिंग कॉल आएगी तो वो स्क्रीन पर दिखाई देने लगेगा।